दोस्तों क्या होगा अगर चलती फिरती कार पर 40 फीट ऊपर से ट्रैक्टर को गिरा दिया जाए। वैसे इस एक्सपेरिमेंट को क्रेजी XY जैन ने किया है। इसके लिए सबसे पहले ट्रैक्टर को क्रेन की मदद से ऊपर की ओर उठाते हैं तो पहली बार में तार टूट जाता है और फिर उसे दोबारा बांधकर 40 फीट ऊपर ले जाया जाता है और फिर ट्रैक्टर को कार के ऊपर गिरा दिया जाता है। और जैसा कि ट्रैक्टर कार के ऊपर गिरता है तो कार के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और कार का कुछ ऐसा हाल होता है जैसा कि आपको वीडियो में दिख ही रहा होगा। और वीडियो देखकर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए।